हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। और मैं हूं आपका दोस्त रोहित। और आज की इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं आपके लिए हॉट व्हील्स की मेटेलिक कार्स। तो दोस्तों ये है हमारी हॉट व्हील्स की छोटी छोटी प्यारी सी मेटेलिक कार्स। ये देखिए, जिसका दोस्तों आज हम सब रिव्यू करने जा रहे हैं। तो दोस्तों अब वक्त है इसे ओपन करने का। तो जैसे कि दोस्तों मैंने इसे ओपन कर दिया है एंड ये देखिए, ये दिखने में कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है। तो दोस्तों अब हम करते हैं इनको एक एक करके ट्राई। तो ये हमारी फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ, सेवन्थ, एट्थ, नाइन्थ, टेंथ। तो दोस्तों हम पे है टोटल 10 कार्स। और दोस्तों जो हमारी 2 कार्स हैं वो बिल्कुल सेम है। दोस्तों ये दिखने में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है।